सुबह उठ के ये चीज देखना पड़ेगा, मैंने कभी सोचा भी नहीं था। तो कल रात को सारे बजिस को हैंड फिटिंग देने के बाद मैंने सोने के लिए गया। जब सुबह उठकर देखा तो मेरा जो ये वाला बजिस था ये भाई मिसिंग था, मुझे कहीं पर भी नहीं मिला। मैंने चारों तरफ एकदम छानबीन करके देखा, लेकिन वो बजिस मुझे कहीं पर भी नहीं मिला। तो मुझे लगता है ये जो होल है यहाँ से बजिस निकाल के बाहर की तरफ गए होंगे, और बाहर जो है चिल्का हुआ बहुत ज्यादा, हमारे यहाँ पे बिल्ली भी है, तो शायद उसको पकड़ के खा लिया होगा। तो अभी जो है मेरे पास 2 ही बजीज है और बॉक्स के अंदर 2 बजीज है। मैं इसके एक बजीज निकाल के इसको फिर से हैंड फिटिंग करूंगा, और ये 4 बजीज है इसको हैंड फिटिंग करके बड़ा करूंगा।